हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक पीसी सॉफ्टवेयर के अंदर। तो आज हम आपके लिए लेकर आ चुके टाइपिंग की क्लास नंबर 5, जिसमें हम आपको बताएंगे अपर रो और होम रो के बारे में। जो कि अपर रो के बारे में मैंने पिछली क्लास में बता दिया था कि कौन सा वर्ड किससे टाइप करना है और कैसे टाइप करना है। तो आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे वर्ड दूंगा जो कि आपकी प्रैक्टिस होगी होम रो और अपर रो की। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इधर से फ़ॉन्ट ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने ये वाली फ़ॉन्ट ले ली। और ओके, तो अब मैं इधर जो जो वर्ड टाइप कर रहा हूँ वही वर्ड आपको भी टाइप करने हैं। सबसे पहले आपको टाइप करना है हार्ड सेल टेल गुड सॉरी गुड गुड फाइट FIGST फाइट, उसके बाद वाइट जस्ट होल्ड हिल फिल पेपर राइट डॉग ग्रेट सी योर वर्ड और वुड शुड जग अपर। उसके बाद आपको ट्री हाईएस्ट लेटर। उसके बाद आपको टाइप करना है सेफ सेल्फ एप्पल विद बर्ड्स। ओके, सो ये इतने सारे वर्ड्स आपको टाइप करने हैं और इनकी प्रैक्टिस आपको करनी है। ये मैंने बहुत ही कम वर्ड दिए हैं आपको प्रैक्टिस के लिए। मैंने तो बहुत सारे वर्ड की प्रैक्टिस की थी, तब जाके मेरी आज 70 क्रॉस है टाइपिंग स्पीड 1 मिनट में। सो आपको सिर्फ इतनी ही दे रहा हूँ, आगे आगे आपको भी सिखाएंगे 70 क्रॉस कैसे करें आपकी टाइपिंग स्पीड। तो आज की क्लास थी 5, यानी कि क्लास नंबर 5 टाइपिंग की, जिसके अंदर ये होम अपर रो है और ये है होम रो। इसके अंदर आपको किस तरह टाइपिंग करनी है एक बार फिर से दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको क्यू प्रेस करना है लेफ्ट की लेफ्ट अंगुली से। अब ये W इससे, E इससे, R इससे, T इससे, ओके, और Y इससे, और J पर फिर से ये U इससे, I इससे, O इससे, V इससे, ओके। ये मैंने प्रेस कर दिया। इस तरह आपको भी करना है। अब इसी फिंगर से आपको Y भी प्रेस करना है, इसी फिंगर से T भी प्रेस करना है, इसी फिंगर से आपको V भी प्रेस करना होगा और इसी फिंगर से आपको B भी प्रेस करना होगा। इस फिंगर से आपको N प्रेस करना होगा, M प्रेस करना होगा, H प्रेस करना है, J प्रेस करना है, इस फिंगर से आपको F प्रेस करना है, G प्रेस करना है, ओके। ये सारे वर्ड आपको प्रेस करने हैं। तो फिर से दिखा देता हूँ, R T F G V और B इस अंगुली से, और Y U H J N और M, ओके, ये इस अंगुली से। सो आज की क्लास बस इतनी थी। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। तो थैंक यू गाइज।